जब समस्याओं पर ध्यान लगाओगे, जब समस्याओं पर ध्यान लगाओगे तो लक्ष्य दिखना बंद हो जाएंगे। जब महादेव की शरण में आओगे, जब महादेव की शरण में आओगे, जब भोलेनाथ की भक्ति में रम जाओगे तो समस्याएं दिखनी बंद हो जाएंगी, तो समस्याएं दिखनी बंद हो जाएंगी। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। ओम नमः शिवाय।